Yes. So welcome all of you. So let us see the screen. Yes. Okay. So see here, this is what we have done last time. तो इसमें हमने कल देखा था कि एक ही फॉर्मूला है जो कि ये वाला हम देख सकते हैं आराम से. This is going to be the main formula in this whole chapter. That is the energy of incident photon, which is going to be equal to the sum of the photoelectric work function plus the kinetic energy of emitted electron. Okay. तो ये एक फॉर्मूला जो है उसी के ऊपर पूरा जो सिचुएशन है वो बेस्ड है. और जैसा कि हमने ये देखा था कि yes, just let us ओके. सो अब यहाँ पे देखो ठीक से, तो ये तो हमने ऑलरेडी देख लिया कि एच न्यू जो है, एच न्यू is always equal to phi naught plus k, where k is going to be the kinetic energy. Here phi naught can actually be replaced by h nu naught, where nu naught is the threshold frequency. So we can just say that h nu is equal to h nu naught plus k. Here again k is going to be the kinetic energy. So we get this k is actually equal to h times of nu minus nu naught as a relationship between this k and nu, remember. And also we can just say that this k is actually equal to E into Vs, where Vs is actually going to be the stopping potential, right? So k is equal to E Vs होने की वजह से यहाँ पे ये जो h into nu minus nu naught है तो वो भी E Vs के बराबर बन जाता है. So we can also write that E into Vs is equal to h times of nu minus nu naught. This is also another equation in this chapter. So ये हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं आराम से. अब देखो जैसे कल एक तो मैंने बताया था कि अगर सपोज जब तक मटेरियल कांस्टेंट रहता है, जिस मटेरियल पे ये फोटोइलेक्ट्रॉन्स इंसिडेंट होने वाले हैं वो मटेरियल जब तक कांस्टेंट है, जब तक वो चेंज नहीं होता है, तो तब तक ये फाई नॉट जो है वो चेंज नहीं होता है, ना ही न्यू नॉट चेंज होता है. तो थ्रेशोल्ड वेवलेंथ भी और फाई नॉट भी दोनों कांस्टेंट रहते हैं फॉर अ मटेरियल. एक्चुअली ये जो फाई नॉट और न्यू नॉट जो है वो एक्चुअली मटेरियल के ऊपर डिपेंड करते हैं. ठीक है, जो भी मटेरियल होगा उसके हिसाब से ये डिसाइड किए जाते हैं. ठीक है, ओके. लेकिन अगर सपोज हमने मटेरियल अगर चेंज कर दिया तो क्या होगा? सीधी बात है, फाई नॉट एज वेल एज न्यू नॉट बदल जाएगा जरूर. और ये जो इक्वेशन हमारे पास है, ठीक है, जो कि एच न्यू माइनस न्यू नॉट इज इक्वल टू के, तो वो इक्वेशन हमको अकॉर्डिंगली यूज करना पड़ेगा. अगर मान लो कि दो मटेरियल हमारे पास है, एक मटेरियल सपोज है ये सपोज ये येलो कलर से जो दिया हुआ है मटेरियल वो एक है जिसका थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी हमने मान लो न्यू वन मान लिया. ठीक है, न्यू वन is going to be the threshold frequency, and suppose phi 1 is going to be actually the threshold photoelectric work function of that material actually. Okay, तो यहाँ पे हमने मान लिया phi 1 which is the threshold photoelectric work function of this first material, and nu 1 is going to be the threshold wavelength or threshold frequency of this first material. Even we can just relate the threshold wavelength also of the same. So h into c by lambda 1. Here lambda 1 is again going to be the threshold wavelength of that first material. We can just name this material as 1. Okay. But at the same time, if we just have another material here, तो ये दूसरा मटेरियल हमारे पास है सपोज, मतलब जैसे हमने मेटल ही चेंज कर दिया जिसके ऊपर फोटोइलेक्ट्रॉन्स इमिट होने वाले हैं, वो मटेरियल अगर चेंज कर दिया तो वो मटेरियल अभी सपोज इसको हमने 2 बोल दिया, तो ये 2 मटेरियल है जिसका फोटोइलेक्ट्रिक वर्क फंक्शन उसको हम डिनोट करेंगे सपोज फाई 2 से, जो कि h इंटू न्यू 2 के बराबर रहेगा. ये न्यू 2 मतलब क्या है यहाँ पे? इट इज गोइंग टू बी द थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी ऑफ दैट सेकेंड मटेरियल, and which can also be related with the lambda 2, where lambda 2 is again the threshold wavelength of that second material, which will be given by
तो इट विल बी HC by lambda 2 लाइक दिस। ओके, तो अभी ये हमको मिल गया। चलो ठीक है। अच्छा, अभी यहाँ पे हम देख सकते हैं कि उसके हिसाब से जो जो भी फोटोन हम इंसिडेंट करेंगे, अगर मान लो जो भी फोटोन हम इंसिडेंट करने वाले हैं यहाँ पे, मान लो कि यहाँ पे दोनों तरफ हम एक ही फोटोन इंसिडेंट कर रहे हैं। ये सपोज फोटोन है जो हम यहाँ पे इंसिडेंट करने वाले हैं, और वही फोटोन हम इस पे भी इंसिडेंट करने वाले हैं। ठीक है, तो उसका जो फ्रीक्वेंसी है वो कुछ और ही होगा। ठीक है, वी कैन जस्ट डिनोट इट बाय, ये तो उसका जो फ्रीक्वेंसी है, तो उसको हम बोल सकते हैं simply new. ठीक है, तो these two different materials, and whenever this photon will just get incident on the material, then electron will be ejected out like this. तो ये इलेक्ट्रॉन जो इमिट होगा, उसका जो काइनेटिक एनर्जी है उसको हम इस केस में K1 बोल देंगे, चलेगा, K1। ओके, and whenever these electrons will be emitted from this the second material here, ये जहाँ पे ये फोटोन जब इसके ऊपर इंसिडेंट होगा, तो इसमें से जो काइनेट इलेक्ट्रॉन इमिट होगा, उसका जो काइनेटिक एनर्जी है वो वापिस अलग होगा, जो कि K2 से हम डिनोट कर सकते हैं आराम से। अभी इन तीनों के बीच में फिर से वही रिलेशनशिप होने वाला है, जो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि एच न्यू फॉर द फर्स्ट केस इज गोइंग टू बी एच न्यू इज इक्वल टू 5 1 प्लस ये K1। ओके, तो ये हमको मिल गया आराम से। ओके, और दूसरे केस में हम यहाँ पे लिख सकते हैं आराम से कि दैट इज एच न्यू विच इज गोइंग टू बी एक्चुअली इक्वल टू 5 2 प्लस K2 इन दिस केस, करेक्ट है। और यहाँ पे अगर 5 1 के बदले अगर आपको एच न्यू टू डालना है, इट्स ओके, यू कैन जस्ट डू इट, नो डाउट। सो यू कैन जस्ट गेट दैट इज एच न्यू इज गोइंग टू बी एच न्यू 1 प्लस K1। ओके, एंड हियर इट अगेन इट कैन बी written like this, एच न्यू is equal to h nu 2 plus K2, that's it, in this way. Even we can just write this hc by lambda here in this case. तो यहाँ पे भी न्यू जो है उसके बदले हम c by lambda लिख सकते हैं आराम से। तो हमको मिलेगा एच सी बाय लैम्बडा इज इक्वल टू एच सी बाय लैम्बडा 1 plus K1. This is the equation customized for this first material here. And if we just construct the same equation for the second one, then we can just get it as hc upon lambda is equal to, here it is hc by lambda 1, sorry 2 plus K2, and that's it. So in this way, we can just construct these three equations for the first metal and the three equations for the second metal, no doubt. And at the same time, once again here, understand that this K1 is actually going to be same as this EVS actually. So therefore, we can just construct this three new equations by using this K1 as EVS in this case. लेकिन अभी यहाँ पे एक बात याद रखो कि जो K जो है काइनेटिक एनर्जी जो है वो डायरेक्टली स्टॉपिंग पोटेंशियल पे डिपेंड करता है। तो डिफरेंट काइनेटिक एनर्जीज विल गिव राइज टू डिफरेंट स्टॉपिंग पोटेंशियल्स आल्सो, and therefore if suppose we are going to get select these two different kinetic energies K1 and K2 here in this case, then we have to replace this first K1 here as E into V1, where V1 is going to be actually the stopping potential of the first material in this case here, and K2 has to be replaced by E into V2, where V2 is going to be actually the stopping potential of the second material here in this way, correct hai? So using that we can just construct this three formulae once again. ये तीनों फॉर्मूले जो है वो हम फिर से एक बार रीराइट कर सकते हैं आराम से, just by these are those three formulae where K1 will actually be replaced by EV1 in each of these cases here. ओके, तो यहाँ पे भी हम लिख सकते हैं आराम से, दिस विल बी एक्चुअली E into V1, here also it will be E into V1, and here it will also E into V1, no doubt. And at the same time, ये तीन अलग है, yes. At the same time, we can just construct this three new equations for this second metal also. यहाँ पे इस second metal के लिए भी हम अलग three equations derive कर सकते हैं आराम से, just wait.
So these are the three equations where K1, sorry, K2 here in this case can actually be replaced by EV2 in this case. Okay, तो यहाँ पे आ जाएगा simply E into V2, where V2 is actually going to be the stopping potential for that second material we can just see, or that V2 is going to be the stopping potential corresponding to this kinetic energy K2 here. Every value of kinetic energy just corresponds to a particular value of stopping potential. Remember, तो stopping potential जो है वो kinetic energy के साथ related होता है, ठीक है? तो ये बात हमको अच्छी तरह समझनी है. So accordingly we can just construct this type of equations, ठीक है? If material is changed actually, तो अगर material अगर अलग-अलग है तो उस केस में हम ये इस तरह से कर सकते हैं, ठीक है? और अगर मान लो तीसरा केस हम कंसिडर करेंगे. देखो यहाँ पे फर्स्ट केस में हमने क्या किया था, ये देखो यहाँ पे हमने कंसिडर किया था कि phi naught is going to be the constant. Why? Because material is going to be the same and different radiations are incident which give rise to different kinetic energies of emitted electrons, right? ये हमने देखा. अभी सेकेंड केस में हमने अभी भी देखा कि यहाँ पे मटेरियल ही हमने चेंज किया और सेम फोटोन इंसिडेंट किया, उसकी वजह से अलग अलग काइनेटिक एनर्जीज इमिट हो रहे हैं, अलग अलग काइनेटिक एनर्जीज के इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे इमिट होने जा रहे हैं, बराबर. ओके, बट अगर सपोज हमने यहाँ पे मटेरियल्स भी अलग अलग लिए और अगर ये जो इंसिडेंट रेडिएशन का जो इंसिडेंट फोटोन का जो रेडिएशन का फ्रीक्वेंसी जो है वो भी अगर चेंज किया तो उस केस में अकॉर्डिंगली जो है अभी कभी ऐसा हो भी सकता है कि सेम काइनेटिक एनर्जी का फोटोन इलेक्ट्रॉन इमिट हो जाए, ठीक है? अभी सपोज अगर मान लो कि ऐसा है सिचुएशन कि जिसमें ये सपोज एक मटेरियल है, ठीक है, उसको हम बोल देंगे सपोज 1. ओके, ये 1 मटेरियल है और ये दूसरा जो मटेरियल है वो सपोज उसको हम बोल देंगे 2 सपोज. ओके, अभी इसमें सोचो कि अगर एक फोटोन यहाँ पे इंसिडेंट होता है जिसका फ्रीक्वेंसी कुछ और है, जिसको हम बोल सकते हैं न्यू 1, और इस वाले का जो फोटोइलेक्ट्रिक वर्क फंक्शन है वो है सपोज phi 1, and obviously threshold frequency is nu 1 and threshold wavelength is lambda 1. Okay, and at the same time here यहाँ पे phi 2 ये threshold frequency इसमें है और इसका threshold frequency phi nu 2 है और threshold wavelength lambda 2 है और फोटोइलेक्ट्रिक वर्क फंक्शन phi 2 है. लेकिन इसके ऊपर हमने एक अलग फोटोन इंसिडेंट किया जिसका फ्रीक्वेंसी एक्चुअली nu 2 रहने वाला है. बट ये जो फ्रीक्वेंसी और फोटोइलेक्ट्रिक वर्क फंक्शन ऐसे है जो जब इसके ऊपर इंसिडेंट होंगे तो इसमें से जो इलेक्ट्रॉन इमिट होगा तो उस इलेक्ट्रॉन का जो काइनेटिक एनर्जी है वो यहाँ पे के, और इसमें से जो इलेक्ट्रॉन इमिट होगा उसका भी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी के ही होगा. अगर ये के सेम रहने वाला है, के अगर सेम है वो तो और एक्चुअली बहुत मुश्किल है, ऐसा सिचुएशन कभी हमको प्रैक्टिकली मिलेगा नहीं क्योंकि सेम काइनेटिक एनर्जी के साथ इलेक्ट्रॉन इमिट हो जाए, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी जो है ना वो हमारे हाथ में नहीं है, ठीक है? इट इज एक्चुअली द डिफरेंस ऑफ दिस h nu 1 and this phi 1 और h nu 1 and h nu 1 here. और एक्चुअली यहाँ पे हमको इसको h nu 1 डैश बोलना पड़ेगा, इसको भी nu 2 डैश बोलना पड़ेगा क्योंकि ये दोनों में नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगा, है कि नहीं? तो ये जो nu 1 डैश है इट इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ इंसिडेंट फोटोन हियर, and here this nu 1 is actually the threshold frequency of that material in this case. So therefore we can just write this equation as h into nu 1 dash minus h into nu 1 only is actually going to be k, where k is going to be the kinetic energy here. And here in this case we can just write it as h into nu 2 dash minus h into nu 2 here, which is actually going to be the same, that is kinetic energy once again. Or even we can just express this as h nu 1 dash minus phi 1 is equal to k. Here again we can just say that this h nu 2 dash minus phi 2 is going to be k again, or even we can just express it in terms of the wavelength also. But here in this case ये जो nu 1 dash जो है उसके corresponding वाला जो wavelength है, जो इंसिडेंट फोटोन का जो वेवलेंथ होगा उसको हमको लैम्बडा 1 डैश से डिनोट करना पड़ेगा, जो फिर न्यू 1 डैश को हम एक्चुअली c बाय लैम्बडा 1 डैश लिख सकते हैं, और यहाँ पे इस न्यू 2 डैश को एक्चुअली c अपॉन लैम्बडा 2 डैश ऐसा लिख सकते हैं आराम से. एंड देन वी कैन जस्ट बी एबल टू यूज दिस वैल्यूज हियर एंड से दैट अगर ये इक्वेशन को अगर मॉडिफाई करके लिखेंगे इधर तो ये हमको मिलेगा h इंटू यहाँ पे आ जाएगा c अपॉन लैम्बडा 1 डैश
which is minus, here it is, h nu 1, where nu 1 is going to be c by lambda 1. So h c by lambda 1, which is going to be equal to k. And finally here also, we can just get that is h into c upon lambda 2 dash minus h into c upon lambda 1, lambda 2 only, which is going to be equal to k. So in this way, we can just see that these are the equations which are to be constructed for this type of situation, in which the kinetic energy is going to be the same in both of these cases here. And at the same time, this material is different in every case, and photon energy is also different in each of these cases. So this is the situation. Okay, now let us discuss somewhat about the graphs in this chapter. पूरे चैप्टर के अंदर जो अलग अलग ग्राफ्स है उनके बारे में हम थोड़ा डिस्कशन करेंगे, क्योंकि ग्राफ के ऊपर भी बहुत सारे क्वेश्चंस इस चैप्टर के अंदर पूछे जाते हैं जरूर। चलो, सबसे पहला जो हमारे के पास इक्वेशन है, जो कि E that is equal to phi naught, that is the photoelectric work function, plus K, that is kinetic energy here. So इन तीनों के बीच में अगर हम ग्राफ ड्रॉ करेंगे, सपोज मान लो कि यहाँ पे हमने E डाल दिया और ये phi naught अगर कांस्टेंट रखा, मेटल जब तक कांस्टेंट है तब तक ये phi naught कांस्टेंट रहेगा। तो E और K के बीच में एक सिंपल सा ग्राफ रहेगा जो कि y is equal to mx plus c के जैसा रहेगा। ठीक है, this is just like c and this is just like x. So the graph will actually be the decreasing one like this. तो ये इस तरह टाइप का ग्राफ हमको मिल जाएगा। Sorry, but phi naught is constant, so the graph will be like increasing here like this. Okay, क्योंकि यहाँ पे जो k है वो k automatically बढ़ेगा जैसे E बढ़ेगा, और phi naught will remain the constant and it will be the y-intercept in this case. Okay, so y-intercept will be phi naught and graph will be having the slope 1. Okay, slope इसका 1 रहेगा. That means it will be making an angle of 45 degree with the x-axis, no doubt. So this type of graph will be there between the E and K in this case. Okay, चलो अभी अगर और थोड़ा आगे जाते हैं तो E के बदले हम सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं h nu, और जैसा कि हमको पता है कि phi naught, चलो ठीक है, phi naught को अगर हम कांस्टेंट रख देते हैं, phi naught is going to be the constant plus K is going to be the kinetic energy. तो अभी यहाँ पे अगर हम ग्राफ ड्रॉ करते हैं जिसमें काइनेटिक एनर्जी को हमने डाल दिया इधर y एक्सिस पे और न्यू को अगर हमने यहाँ पे डाल दिया x एक्सिस पे, तो इन दोनों के बीच में ग्राफ कैसे बनेगा, उसके लिए इसको हमको y इक्वल टू mx प्लस c के फॉर्म में एक्सप्रेस करना होगा, जिसके लिए इस phi naught को उस तरफ लेके जाना पड़ेगा, so that we can just get this k is equal to h nu minus phi naught. करेक्ट है? So this type of graph will be there. So if we just compare it with y is equal to mx plus c, तो यहाँ पे c जो है वो नेगेटिव है, so c नेगेटिव होने का मतलब है कि ग्राफ will just start from this point here which is below the y axis, below the origin on y axis in this case like this, and this graph will just be hidden here up to this point because the photoelectric effect doesn't take place below the threshold frequency. This will be the threshold frequency and the photoelectric effect will just take place only after this threshold frequency here. So the graph between k and nu will actually look like this here in this case. तो यहाँ पे एक बात समझनी है हमको कि जहाँ पे ये ग्राफ x एक्सिस को कट करता है, देखो ये जो phi naught जो है उसको अगर हमने h इंटू न्यू नॉट अगर एक्सप्रेस किया और अगर उसको यहाँ पे डाल दिया तो h कॉमन ले सकते हैं आराम से, और न्यू माइनस न्यू नॉट यहाँ पे डाल सकते हैं आराम से। तो इसमें अगर k का वैल्यू अगर हमने 0 डाल दिया, ठीक है, तो उस केस में हमको न्यू इक्वल टू न्यू नॉट मिल जाएगा। दैट मीन्स काइनेटिक एनर्जी बिकम्स 0 ओनली व्हेन न्यू बिकम्स इक्वल टू न्यू नॉट। तो मतलब ये जो पॉइंट है वो न्यू नॉट रहेगा। ये तो समझ में आ गया ठीक से एक बात। और दूसरी तरफ यहाँ पे यहाँ पे हाँ, न्यू कब 0 बनेगा वो देखो, सोचो एक बार ठीक से। तो न्यू 0 बनने का मतलब है, न्यू तो एक्चुअली 0 बन नहीं सकता, बट वी कैन जस्ट एक्सटेंड दिस ग्राफ इन द बैकवर्ड डायरेक्शन सो एज टू मीट इन द y एक्सिस। तो y एक्सिस पे वो ग्राफ कहाँ पे मीट करेगा, ये डिस्टेंस कितना होगा, वो अगर हमको ढूंढ के निकालना है तो वो हम निकाल सकते हैं आराम से यहाँ पे न्यू के बदले 0 डालने से। तो ये न्यू को अगर 0 डाल देंगे तो हमको मिलेगा k इज इक्वल टू माइनस h इंटू न्यू नॉट, बट h इंटू न्यू नॉट मतलब ही phi naught है कि नहीं, तो इसलिए इसको हम लिख सकते हैं k is going to be equal to minus of phi naught. That means in the graph in this graph, this distance at which the graph cuts a y axis here,
is actually going to be minus phi naught. ओके, माइनस फाइ नॉट ये डिस्टेंस होता है, ये भी हमको अच्छी तरह से याद रखना है. दैट मीन्स ग्राफ से भी हम फाइ नॉट निकाल सकते हैं और न्यू नॉट निकाल सकते हैं. देखो ठीक से, अगर मान लो तुमको एक ग्राफ दिया हुआ है which is between kinetic energy of emitted electron and the frequency of incident radiations, and the graph looks like this, and suppose that this point here is given to be 3 megahertz, and suppose this point here is given to be actually suppose -2 electron volt. तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो -2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है वो एक्चुअली फाइ नॉट का वैल्यू दिया हुआ है इनडायरेक्टली, ग्राफ से हमको मिल गया. और ये जो 3 मेगाहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी है वो एक्चुअली न्यू नॉट का वैल्यू मिल गया तुमको ऑटोमेटिकली. तो इस तरह से ग्राफ से ही तुमको न्यू नॉट और फाइ नॉट मिल सकता है आराम से. तो ये बात अच्छी तरह से याद रखो, ठीक है. सो दिस इज ऑल अबाउट द ग्राफ बिटवीन न्यू एंड न्यू एंड के. And one more thing is that here the slope of this graph, what will be the slope of this graph? Can you tell me? K जो है वो K और न्यू के बीच में जो ग्राफ बन रहा है तो उसका स्लोप क्या होगा? ऑब्वियसली h होगा. और क्या होगा? तो क्योंकि इसको हमने इक्वेट किया है y इज इक्वल टू mx प्लस c के साथ. तो mx, इसको अगर ब्रैकेट ओपन कर देंगे तो न्यू h इंटू न्यू माइनस h इंटू न्यू नॉट बनेगा. तो h न्यू नॉट को हम c बोल सकते हैं. सो हियर y इक्वल टू mx माइनस c के साथ इसको हम कंपेयर कर सकते हैं और बोल सकते हैं कि यहाँ पे स्लोप जो है वो x का कोएफिशिएंट मतलब यहाँ पे ये जो स्लोप है वो इस u का कोएफिशिएंट मतलब h बनेगा. तो इसका मतलब ये जो स्लोप है इस ग्राफ का h रहने वाला है. h is going to be the slope of this graph. Remember, that is the reason if suppose we just plot the graphs, different graphs between kinetic energy and the frequency of incident radiations for different metals like this. This is the graph for the first metal A, suppose this is the graph for the second metal, suppose B. तो ये सभी graphs का जो slope है वो same ही रहने वाला है. Slope is going to be the same because h is constant ना. तो h constant होने की वजह से ही यहाँ पे क्या होता है कि कोई भी metal select करो तो उसका kinetic energy और incident radiation का frequency के बीच में जो ग्राफ बनता है उसका स्लोप हमेशा सेम ही आता है. ऑल दीज लाइंस आर जस्ट पैरेलल टू ईच अदर इन दिस वे. तो ये सारे लाइंस जो है वो पैरेलल हुआ करते हैं, ठीक है. तो ये उसका रीजन है एक्चुअली. यस, एंड एट द सेम टाइम इफ वी जस्ट ड्रॉ द ग्राफ बिटवीन vs एंड न्यू इन दिस केस हियर. ओके, एक्स एक्सिस पे तो हमने न्यू को ही रखा है, नो डाउट. न्यू मतलब फ्रीक्वेंसी ऑफ इंसिडेंट रेडिएशन, यस. बट सपोज यहाँ पे y एक्सिस पे हमने जो है vs डाल दिया. vs मतलब स्टॉपिंग पोटेंशियल सपोज, ठीक है. तो इस फॉर्मूला को हमको सिंपली एक मॉडिफिकेशन देना पड़ेगा, दैट इज k इज इक्वल टू evs. याद है सभी को? तो इसलिए यहाँ पे आ जाएगा e इंटू vs which is actually going to be equal to h times of nu minus nu naught. That's it. So if we just take this e in the denominator in this side here, then we can just be able to get this as vs is equal to h upon e into bracket में nu minus nu naught. Correct है? That's it. So if we just compare this with this y is equal to m into x minus x naught here, then we can just be able to get that this graph will actually be the straight line once again. तो ये जो ग्राफ है वो स्ट्रेट लाइन ही होगा जरूर, लेकिन उसका जो x इंटरसेप्ट है तो वो x नॉट हुआ करता है, बराबर. तो यहाँ पे अगर हम कंपेयर करेंगे तो ये न्यू नॉट इसका x इंटरसेप्ट रहने वाला है. बिल्कुल, फिर से एक बार, तो ये न्यू नॉट जो है वो यहाँ पे x इंटरसेप्ट रहेगा जरूर. और एट द सेम टाइम इफ वी जस्ट ट्रैक अबाउट द स्लोप ऑफ दिस ग्राफ, अगर इस ग्राफ का हमको स्लोप ढूंढ के निकालना है, हाउ मच विल बी द स्लोप ऑफ दिस ग्राफ? जस्ट कंपेयर दिस y is equal to mx plus c and just try to find out m here in this case. तो m का वैल्यू अगर हम यहाँ पे फाइंड करने के लिए ट्राई करते हैं तो पता चलता है कि ये h by e is going to be the value of m. So the slope of this graph will actually be h by e, which is once again going to be a constant. That means if we just draw the graph for different metals, we are going to get the parallel lines in this way. तो ये इस टाइप के पैरेलल लाइंस हमको मिलने वाले हैं. अलग अलग मेटल्स के लिए पैरेलल लाइंस मिलेंगे क्योंकि स्लोप सबका सेम ही होगा, h by e ही होगा, जिसमें h भी कांस्टेंट है और e भी कांस्टेंट है. h मतलब प्लैंक्स कांस्टेंट and e is going to be the charge on electron, no doubt. So in this way here we can just get that the x intercept is going to be nu naught, and at the same time slope is going to be h by e, which is a constant, and at the same time we can just try to find out the y intercept here in this case. कौन से पॉइंट पे ये जो ग्राफ है वो y एक्सिस को कट करेगा,
वो भी हम यहाँ पे ढूंढ सकते हैं। अगर ये ग्राफ को हम थोड़ा पीछे की तरफ अगर एक्सटेंड करते हैं डॉटेड लाइन से, एक्चुअली वो तो एग्जिस्ट नहीं करेगा एक्चुअली, क्योंकि VS कैन नेवर बिकम नेगेटिव, और थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से कम फ्रीक्वेंसी होने से ये फोटोलिटिक इफेक्ट ही बंद हो जाता है. फोटोलिटिक इफेक्ट डजंट टेक प्लेस इन दिस रीजन हियर. That's why this point is going to be an imaginary. But if we just extend this graph, then what this distance signifies, ये distance कितना होगा, वो हमको समझने के लिए इस इक्वेशन के अंदर, ये वाले इक्वेशन के अंदर हमको न्यू के बदले 0 डालना पड़ेगा. अगर हम न्यू के बदले 0 डाल देते हैं तो हम ये समझ सकते हैं यहाँ पे कि न्यू विल बिकम 0 एंड VS will actually become equal to H minus of H into nu naught upon E, like this. But H into nu naught मतलब phi naught होता है, वो भी हमको पता है already. तो VS will actually be equal to minus of phi naught upon E. check. तो यहाँ पे ये जो डिस्टेंस है वो क्या बनेगा एक्चुअली, ये एक्चुअली माइनस ऑफ फाई नॉट अपॉन ई बनेगा. देखो ठीक से, यहाँ पे फाई नॉट बन रहा था माइनस फाई नॉट, बट यहाँ पे वो फाई नॉट अपॉन ई बनेगा. ठीक है, और वो अगर इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है तो वो तो डायरेक्ट उसको फिर ई से डिवाइड करने की भी जरूरत नहीं रहेगी, क्योंकि इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऑलरेडी जूल में कन्वर्ट करने के लिए हमको ई से मल्टीप्लाई करना पड़ता है. ये भी एक इंपॉर्टेंट बात है, वो हम समझेंगे जब MCQ स्टार्ट करेंगे तब आपको समझ में आएगा ये यूनिट्स के बारे में जो है. यस, बट अभी फिलहाल जो थियोरेटिकल डिस्कशन है उसके अंदर हम ये समझ सकते हैं कि ये जो इस ग्राफ का जो y इंटरसेप्ट है तो वो कितना रहने वाला है, फाई नॉट अपॉन ई रहने वाला है, और वो भी निगेटिव. तो इसको हम बोल सकते हैं माइनस फाई नॉट अपॉन ई. ये बात याद रखो अच्छी तरह से. ठीक है, okay, so this is all about the graph between this nu and k actually. Yes, yes, these are the graphs in this case here. Okay, तो ये सब ग्राफ के बारे में हमको याद रखना है. Okay, this is a graphical description. तो यहाँ पे चैप्टर यहाँ पे ऑलमोस्ट खत्म ही हो गया है, यहाँ पे इसे मान सकते हैं. थियोरेटिकल डिस्कशन तो खत्म हो गया. We can just talk about the MCQs, but before that, if you have any doubt, you can just discuss about that. I think